अस्सलाम वालेकुम। आई एम अब्दुर्रहमान फ्रॉम कंप्यूटर विजन टेक्नोलॉजी। आज हम सीखेंगे कि डीवीआर की हार्ड ड्राइव कैसे चेंज करनी है और दूसरी कैसे लगानी है, क्योंकि जब हमारे सिस्टम में कोई मसला होता तो वो बीप देता है और हम नई हार्ड चेंज करते हैं या उसका फॉल्ट ट्रेस करते हैं। फॉल्ट का भी बताएंगे और हार्ड चेंज करने का भी हम बताएंगे। तो चलते हैं अपने काम की जानिब। ठीक है जी, हम अभी हार्ड ड्राइव चेंज करते हैं डीवीआर की। और इसका फॉल्ट ये है, ये रिकॉर्डिंग नहीं करती, इसके मीडिया स्लो है। तो अभी हम डीवीआर की तरफ जाते हैं। हमारा 8 चैनल का डीवीआर, और सबसे पहले हम इसको बंद कर देंगे। ये इसके स्क्रू है डीवीआर पे। ये जी हमारी हार्ड है। इस हार्ड में थोड़ा सा इशू ये है कि ये रिकॉर्डिंग नहीं करता। ये इसका एक मिनट, 1 TB की हार्ड है ये। और जो हम नई लगाएंगे वो भी 1 TB की हार्ड होगी। ये इसकी एक डाटा पोर्ट है, करंट वाली पोर्ट है। ये जी हमारी ओल्ड हार्ड 1 TB की। अभी हम एक नई हार्ड लगाते हैं जो कि दूसरी वो भी 1 TB की है। और फिर हम टेस्ट भी करते हैं कि ये चलती है या नहीं चलती। ये जी डाटा पोर्ट लगा दी और पावर, क्योंकि हार्ड डिस्क 12 वोल्ट और 1 एम्पेयर ये लेती है, इसको बड़ा अडाप्टर लगाना पड़ता है जो 1 TB की हार्ड होती है। ये फिक्स हो गई। अभी हम इसको बड़ी सप्लाई दे के 12 वोल्ट 5 एम्पेयर दे के चेक कर लेते हैं कि ये हार्ड चली है या नहीं चली, रिकॉर्डिंग कर रही है या नहीं कर रही। अब हमारा ऑन हो गया एक्सवीआर में आईपी कैमरे भी अटैच हो जाते हैं, 4 डिजिटल कैमरे और 1 आईपी कैमरा। और हमारी चल रही है जी, अभी देखिए। ये जी हमारी हार्ड ड्राइव लग गई, जो बीप आ रही थी वो बीप भी ख़त्म हो गई है। और ये देखें निशान आ रहे हैं, ये जो ग्रीन ग्रीन निशान है कैमरा 1 के साथ कैमरा 2 के साथ, ये हमारे हार्ड डिस्क के आखिरी और रिकॉर्डिंग भी साथ ही इसमें शुरू हो गई है। थैंक यू सो मच। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।